दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोग का मेरे इस नए वीडियो में। तो फ्रेंड, इस वाले वीडियो में मैं आप लोग को बताऊंगा कि आप लोग अपने फ़ोन का साउंड कैसे बढ़ा सकते हैं। ठीक है फ्रेंड, मैं आप लोगों को एक एप्लीकेशन बताऊंगा जिसकी मदद से आप अपने फ़ोन का साउंड बहुत ज़्यादा बढ़ा सकते हैं। और वो कैसे, मैं आप सभी लोगों को अपने इस वीडियो में पूरे अच्छे तरीके से बताऊंगा फ्रेंड। ठीक है, उससे पहले आप सभी लोगों से एक छोटा सा रिक्वेस्ट है। ठीक है फ्रेंड, अगर आप मेरे इस वीडियो को फर्स्ट टाइम देख रहे होंगे ना, तो यहाँ से लाइक कर दीजिएगा मेरे इस वीडियो को और मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब करके और हमसे ज़रूर जुड़ जाइएगा और बेल नोटिफिकेशन को ऑल पर ज़रूर सेट कर लीजिएगा। इससे क्या होगा ना फ्रेंड, मैं कोई भी नई नई वीडियो डालूंगा तो वो सबसे पहले आपके पास पहुँचेगा। ठीक है, और आप लोग उसको देख के कुछ ना कुछ ज़रूर सीखेंगे। तो फ्रेंड, क्या करना है आप लोगों को, यहाँ पर एक ऐप दिखाई दे रहा होगा, इसको ओपन करना है। ठीक है, इसको कैसे इंस्टॉल किया जाता है मैं आप लोगों को लास्ट में बताऊँगा। ठीक है, ऐसा इस ऐप को ओपन करने के बाद कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आ जाता है। उसके बाद क्या करना है आप लोगों को, वॉल्यूम जो दिखाई दे रहा है ना, वॉल्यूम को क्या करना है 100 पर सेट कर देना है। ठीक है, और उसको ये बूस्ट को क्या करना है आप लोगों को, इसको मतलब कि 100 से कम रखना, 50 से कम रखना है या 60 से। अगर पूरा कर दीजिएगा ना फ्रेंड, इसमें क्या है ना, आपके फ़ोन को खतरा भी हो सकता है। आपको बूस्ट को 60 से नीचे रखना है, आप 50 तक 44 तक ऐसे रख सकते हैं। अगर इससे नहीं आता है आपका फ़ोन का साउंड तो आप इसको फुल भी कर सकते हैं। ठीक है, इसको यहाँ पर मैं अभी 34 पर सेट कर दे रहा हूँ, 50 से नीचे। ठीक है, उसके बाद यहाँ पर सेटिंग दिखाई दे रहा है आप लोगों को, इस पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर सेटिंग्स पर क्लिक करना है। ठीक है फ्रेंड, अगर आपके फ़ोन में क्या होता है कि ये दोनों बंद ऐसे हो जाता है, बहुत लोगों के फ़ोन में ये ऐसे बंद रहता है। क्या करना है आप लोगों को, इसको यहाँ से चालू कर देना है ताकि आप लोगों का फ़ोन का आवाज़ अच्छे से आए। ठीक है फ्रेंड, और आपके फ़ोन वगैरह में पानी वगैरह होगा तो फ्रेंड वो सारा ख़त्म हो जाएगा। ठीक है, उसके बाद क्या करना है, इस पर क्लिक कर देना है यहाँ पर से ओके। ठीक है, आपका फ्रेंड ये हो गया, आपका वॉल्यूम मतलब कि आपका फ़ोन का आवाज़ बहुत अच्छे तरीके से अब आएगा। जो बहुत कम आता था वो इंक्रीज हो जाएगा, बढ़ जाएगा धीरे धीरे। ठीक है, तो फ्रेंड, आप लोगों को मेरा वीडियो कैसा लगा, मैं अभी आप लोगों को बता दे रहा हूँ कि इसको कैसे इंस्टॉल किया जाता है। आप लोगों को प्ले स्टोर ओपन करना है, प्ले स्टोर ऐप को ओपन करने के बाद यहाँ पर सर्च करना है वॉल्यूम बूस्टर, VOLU इतना लिखिएगा ना फ्रेंड, तो यहाँ पर वॉल्यूम बूस्टर BUS यहाँ पर इतना लिखिएगा तो यहाँ पर फ्रेंड आ जाएगा सबसे ऊपर में वॉल्यूम बूस्टर, इस पर क्लिक कीजिएगा। ठीक है, और यहाँ से सबसे पहला वाला ऐप को इंस्टॉल कर लीजिएगा। ठीक है, और जैसा मैंने बताया कि आप लोग इसको कीजिएगा, इसको कीजिएगा, वैसे आप लोग कर लीजिएगा तो फ्रेंड आपका जो आवाज़ है वो पूरा अच्छे तरीके से बढ़ जाएगा। ठीक है, तो फ्रेंड, वीडियो कैसा लगा कमेंट में लिख करके ज़रूर बताइएगा। और फ्रेंड, वीडियो अच्छा लगा होगा तो आप मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब करके और हमसे ज़रूर जुड़ जाइएगा। मेरे इस वीडियो को एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और अपने दोस्तों में शेयर ज़रूर कर दीजिएगा जिसका फ़ोन का आवाज़ बहुत कम है। तो फ्रेंड, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो।